মানে একেবারে ইনফ্রাস্ট্রাকচার।
Don't give up. Your teammates can still recall you. So 20 मीटर दूर है उसको मर गया क्या वो मारा ना एक ही था Awesome. स्क्वाड है गाड़ी है किधर ओपन में कर रहा हूँ रॉकी है अब उधर ऊपर ही से अभी तक बच गया अपार्ट्स में बंदा है एक वो भी निकल के बंद उतरा इधर बंदा उतरा अरे रिकॉर्ड पे बंदा उतरा अरे वो ओपन में अरे तुम आ बंदा है उसका कहाँ पर है अंदर ही है उसका बंदा चल बाड़ू लिफ्ट पे लगा दिया ना हाँ भाई मार दिया अरे मेरे फोटो ही मिल गया भाई मेरे को तो मार चलो हेलमेट है क्या उसमें आएगा Recalling a नहीं teammate. Thanks. चल इवेंट पे आकिब इवेंट पे चल के लेके आते चल गाड़ी दो ना भाई तुमको हेल्थ किट चाहिए चल ना वेस्ट वगैरह भी लेके आते चल फॉरेस्ट तुमको हाँ लेके आ आ जा रे भाई आ रहा है क्या अच्छा उसको आजा अपन निकल चलो स्टडी स्पो Head toward this point. आ रहा हूँ आजा चल आजा पानी मिक्स कर पैर दुखते रहेंगे ना चल के आए हो Watch out. ये आकिब सामने Watch बंदा out. लू क्या आकिब काय हाँ लो ना देख उठ से जा रहा पकड़ो उसको आ गया अंदर है अंदर नहीं है कूदा क्यों अरे इधर फुटस्टेप आया मेरे को तुम भाई अरे आकिब निकलो हाँ निकलो दिखा गाड़ी लेके जा रहा है जा अरे रिकॉल पे गया वो चल बैठ Watch out. भाई सेफ रहना भाई सेफ रहे वो कॉल कर इसके पास भी बंदे हैं ना यार तुमने पापा को बोला भी था पापा मम्मी को बोलो तुमको आता लेने को मैं आकिब किधर गया वो अबे जोरो किधर गया वो रिकॉल
मार मार। और एक बंदा इधर रुका है। ये बग्गी के सामने बंदा है एक और। मेरे जहाँ मैं हूँ ना, अरे जहाँ मैं हूँ ना वहाँ पे है, और उधर ही बंदे डब्बा हैं, आकिब उधर ही है और क्या है? बंदे। उसके नीचे है। रहेगा तो दे दो, नहीं रहेगा तो रहने दो। क्या है? जहाँ मैं हूँ उधर देख, उधर फुट सब सारे। बटेटे की चटनी रोटी दे दो ना। क्या है बंदा हुसैन भाई? Watch out! शैक के ऊपर बैठ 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 बैठ। ये वाले शर्ट पे? अरे यार बग्गी निकालना। आगे खतरा है। अरे छत पे नहीं है। Watch out! अरे अरे तो क्या आया था ना। होगी हाँ, हाँ। पानी चल जाओगे चल तो। चल। Head toward this point. क्या मारे भाई बंदे को लोगों ने। मामा Watch out! कराटे बहुत लेंगे। ये सामने बंदा, सामने बंदा। सामने एक और। Watch मार out! मार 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 दो। अरे यार गन स्विच करने तक मार दूंगा भाई, तो कोई नहीं। उसका बंदा रहेगा ऊपर ना क्या हुसैन भाई? अरे किधर गया चल वो? क्या चल उसके चल पास? चल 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 लूटेगा? ये 4 नंबर के बाद चल, बचेगा बचेगा, चल चल चला कि बाकी कहाँ ले है वो? गाड़ी। अरे Head toward this point. इवेंट पे था। Head toward this हाँ लो 3 नंबर भी उधर ही है। अरे इसको फिनिश करने गया था मैं। इतना क्यों चिल्ला रहे थे? नहीं नहीं, मैं पीछे ही था ना तेरे, देख रहा था मैं। दिल ना लगो। आक्रमण। बताओ भाई कौन है, किधर है, तुमको किसने हाथ लगाया बताओ। किसकी फाड़ने की? बताओ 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 तो किसकी फाड़ने की? भाई वो अरे रिकॉल वाले बंदे मारने गए थे ना भाई, उसने रिकॉल कर दिया था पूरा स्क्वाड, उसका पूरा स्क्वाड फिनिश कर दिया ब्रो उसका। सालेगा। हमको ओ चाहिए कर एमपी। हुए आज तो डाटा ही कोई Marked आगे a 10 लिखेगा। location. भेलवाल हाँ चलेगा, दे दो। ठीक है कि उतरना नहीं चाहिए, बस उतरना नहीं चाहिए। ये गर्म करने के बाद फिर मैं 2 बजे खाना खाता हूँ। हाँ कोई नहीं, फिर मैं उन लोगों के साथ में खा लूंगा। होगी सुनिंदा हो जाए हो जाए। ए रेड डॉट मिले तो बता जोरो। हेलो मेरे पास सप्लाईज हैं। रेडी की सुनिंदा हो जाए। चलो I got मेरा तो लूट supplies. हो गई है। I got supplies. भाई होलो है भाई, वो मुझे मैग चाहिए। रेड डॉट तुमने चाहिए। मार किया ना? मुझे मैग मैंने मार चाहिए। किया था ना। किसकी मैच चल चाहिए? जोरो जोरो चल। नीचे की? देखो इधर हुसैन भाई, अपन जहाँ गाड़ी लगे थे ना उधर supplies है। रेड डॉट देखो। अब मेरे पास हो रेड डॉट ए को भाई देखो इधर रे। ये देख मैग ले ले, आजा आजा आजा, मैग ये देख इधर ले ले, उठा ले भाई। जब तक चलो नहीं तब तक आपको एनर्जी स्टोर के रखे देना। उसके तो मैं उससे मेरा एनर्जी बाहर नहीं करूँ डबल के I साथ। got supplies. Watch out! Watch out! अभी लोगों को करता I हूँ, got ये मैं शपथ supplies. करता हूँ। तो हुसू भाई मैं तो गाड़ी में बैठा हूँ, तुम आ जाओ। चलो भाई लोग आ रहे हो क्या? हुसैन भाई गैराज पे लो, गैराज पे लो, गैराज पे लो। देख। हाँ गाड़ी लेते, गाड़ी निकलते वहाँ। उन लोगों को बोलो रूम में रुकने को, गाड़ी लेके आ रहे हैं। तो वो भागते भागते आ रहा है वो। ठीक है। पेट्रोल लेना पड़ेगा ना बाबू, पेट्रोल पेट्रोल। हैं? ये 9 बैंडेज पे पड़े। अरे यार हेलमेट ही मैंने ये नहीं किया।
मेरे पास है, चलो मैं तुमको अपन खोल देंगे। बट आ जाओ, हम लोग को बोलो बैठने को। हमारे तो लोगों म्यूट करके रखा है ना, मेरी आवाज उन पाएगी ना उनकी आवाज मेरे को आएगी। ले बैठो भाई लोग, चलो तो भाई आ जाओ बैठो रे। Head चलो। toward रुक this एक मिनट point. आकिब करता मैं इसके अंदर, ये रुको यहाँ पे या आगे वाले पे मैं ये करके आता हूँ, खोलने की जरूरत नहीं है। भाई क्या कर रहा है? 4 नंबर, 4 नंबर ट्राई मत कर, 4 नंबर निकल रहा है गाड़ी लेके, पागल है क्या? गद्दारी कर बे। आओ बाबू आओ। चल भाई आजा, बैठ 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 क्या मेरा पेट बहुत दुख रहा है रोशन भाई, बहुत हाँ? खाना वाला पेट दुख रहा है, मेरा पेट बहुत दुख रहा है। मतलब जो अपना किडनी साइड आता है ना, नीचे किडनी साइड, वो साइड का बहुत दुख रहा है, उसकी वजह से पूरी बॉडी दुख रही है मेरी। हाँ तो ध्यान पहली बार दुख रहा क्या, पहले भी दुखता? Watch out. नहीं नहीं, आज Watch मतलब out. कल रात से दुखने लगा है भाई, Someone has been अल्लाह के hit. करम से पहले से कुछ Watch नहीं out. था। Watch out. नहीं उल्टी बिल्टी नहीं हो रही ना ऐसा कुछ? अरे कुछ भी नहीं, सिर पे बहुत दुख रहा है, मतलब मरने को दुख रहा है। मतलब मैं सांस ले रहा हूँ ना, सांस लेने के टाइम पे भी बहुत दुख रहा है, बैठ उठने के टाइम पे जब अरे भाई सोनोग्राफी काट किया आकिब, सोनोग्राफी काट किया कल, पहले छुट्टी कर काम पे सोनोग्राफी काट किया, नहीं, पहले कल सोनोग्राफी काटा। देखता लेके जाता कल। नहीं नहीं सोनोग्राफी काट ले आकिब, क्या है मालूम है क्या, वो स्टोन मेरे को का वैसे प्रॉब्लम। वो बात में मेरे को मेरे को थोड़ा स्टोन appendix दिखा था वो। Watch कर जा out. बाकी सही हो गए तो पैर पर आगे ना लग गया वो नारियल फूट गया उसको गले लग गया अभी तो भाई है तो एक बार इसको इंडिकेटर पे दबा के लगे आया भाई ये जो पता क्यों है हमारे कुछ टाइप Watch out. Head toward this point. Watch out! Watch out!
देखिए बस। Watch out! Watch out! Head toward this point. Watch out! Watch out! Marked a location. देखिए बस पूरा। अरे Watch ठीक है out! ਹੁੰਦਾ है। Watch out! अरे किधर है बंदे? Marked a location. Marked a लोकेशन location. कहाँ पे? अरे भाई मैं ऑफलाइन हो गया। उधर देख। आगे खतरा है। Head toward this point. Head toward this point. ए भाई इसको गोली चलाना। भाई इस पे गोली चलाना। आगे खतरा है। Head toward this point. Watch out! उधर देख। Watch out! Awesome.
Watch out! Head toward this point. Marked an enemy's death crate. Watch out!